देखिए दोस्तों, मैंने इन्हें एक ही बार बुलाया, मैंने और रिक्शे वाले भैया ने, और ये प्यारे प्यारे बच्चे दौड़े दौड़े चले आए हैं। आओ आओ आओ। यहाँ पर आजा बेटा, आजा। आओ आओ आओ, आ जाओ, आओ। तो दोस्तों इनकी मदद ज़रूर कीजिएगा। देखिए, इन्हें सिर्फ प्यार की ज़रूरत है, प्यार के भूखे हैं ये। एक बार बुलाने पे ऐसे दौड़े चले आए हैं। तो प्लीज़ आप पूरी अपनी सपोर्ट रखिएगा ताकि मैं ऐसे बेजुबान बच्चों की बहुत बहुत सारी मदद कर सकूँ।